फिल्मों में साउंड इफेक्ट्स को कैसे रिकॉर्ड किया जाता है, आइए जानते हैं। नंबर 1, फिल्मों में घोड़े के चलने की आवाज को नारियल के छिलके से निकाला जाता है। नंबर 2, फिल्मों में बारिश की आवाज को निकालने के लिए शक्कर और नमक का यूज किया जाता है। नंबर 3, फिल्मों में पक्षियों के उड़ने की आवाज को रिकॉर्ड करने के लिए वॉयलेट और हैंड ग्लव्स का यूज किया जाता है। नंबर 4, फिल्मों में हड्डियां तोड़ने की आवाज को सब्जियों के जरिए निकाला जाता है। नंबर 5, ज़ॉम्बी मूवी में जब ज़ॉम्बी किसी को काटते हैं, इस आवाज को रिकॉर्ड करने के लिए टमाटो को कुछ इस तरीके से खाना होता है। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।